हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कॉल पर जब स्पीकर ऑन करते हैं तब जाकर आवाज़ आ रही है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आ जाएंगे। अब फ़ोन ऐप को खोजना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। तो देखिए नीचे आते हैं, यहाँ पर फ़ोन ऐप आ चुका है, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। और अब यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और अब नीचे आ जाना है। और अब यहाँ पर चेक करना है जो भी परमिशन अलाउ नहीं रहेगी उस परमिशन को अलाउ करना है। जैसे कि यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है तो इन पर क्लिक करना है। और अब सबसे ऊपर देखिए अलाउ का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करके बैक आ जाना है तो परमिशन अलाउ हो जाएगा। तो इस तरह सभी परमिशन को अलाउ कर देना। इतना करने के बाद अब आना है बैक। और अब देखिए इसी सेटिंग्स में यहाँ पर एक ऑप्शन है स्टोरेज या स्टोरेज यूजेज का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और ऐसा करने से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर। और अब फ़ोन का जो पावर बटन है, जिस बटन से मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ समय के लिए दबा कर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, इस ऑप्शन पर क्लिक करके फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। और ऐसा करने से फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। फ़ोन के सिस्टम सेटिंग में अगर कोई प्रॉब्लम रहेगी तो ठीक हो जाएगी। और इतना कर लेने के बाद आप फ़ोन पर बात कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।